सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो ये वीडियो है पिछली वीडियो का कंटिन्यूएशन। तो आज एक नई सुबह है बद्रीनाथ में और हम निकल चुके हैं श्रीनगर के लिए। तो ये वीडियो पिछले वीडियो का कंटिन्यूएशन है। तो आपने अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है जिसमें हम माना विलेज होके आए थे तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, उसको ज़रूर देखिएगा। तो श्रीनगर से बद्रीनाथ आते हुए गोविंद घाट जब हम पहुंचे थे शाम को तो रात हो गई थी। वहाँ पे कुछ काम चल रहा था, पत्थर गिर रहे थे, इस वजह से तो आगे का वीडियो इसलिए हम शूट नहीं कर पाए थे, जो कि रास्ता बहुत सीनिक था। तो इस वीडियो में आपको वही रास्ता दिखाया जाएगा जो गोविंद घाट से बद्रीनाथ की तरफ जाता है। ये पूरा रास्ता हमने अंधेरे में कवर किया था। पूरा रास्ता बन रहा है अभी भी, ये ऑल वेदर रोड के प्रोजेक्ट के अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी ज़्यादा रोड टूटी हुई है। दिखने में आपको पत्थर बहुत छोटे लग रहे होंगे पर पत्थर बहुत ज़्यादा बड़े हैं। यहाँ पे बाइक फंस भी सकती है। जब बाइक फुली लोडेड होती है तो बहुत डिफिकल्ट है इस रास्ते पे चलाना। जब हम रात को इस रास्ते पे आ रहे थे तो हमारे अलावा इस रास्ते पे कोई भी नहीं था। अगर फॉग लैंप्स ना लगे होते बाइक में तो शायद रोड दिखे भी ना ढंग से। ये तो सामने आप देख सकते हैं अलकनंदा नदी को, जो पहाड़ से निकलती हुई आ रही है। तो इसी के साथ साथ हम वापस जोशीमठ होते हुए श्रीनगर जाएंगे। और राइट साइड से पूरा झरना सड़क से बहते हुए। ऐसे रास्ते बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाते हैं क्योंकि बाइक स्किड होने के चांसेस रहते हैं, और जब आपके साथ एक पेलियन हो तो ये चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसे रास्तों पे बिल्कुल केयरफुली चलाएं। ये देखो सड़क पे ही आ गया पानी। ये सारी डिफ़िकल्टीज हमें रात में फेस करनी पड़ी थी यहाँ पे जब हम आ रहे थे। अभी तक पानी चल ही रहा है। हम ऑलमोस्ट 1 से 1.5 किलोमीटर आ चुके हैं पर रोड पे ही बह ही जा रहा है पानी। तो पानी का फ्लो दिखने में हो सकता है आपको स्लो लगे, तो यहाँ पे पानी का फ्लो बहुत ही ज़्यादा तेज़ है और साथ में साथ पानी के साथ मलबा और मिट्टी भी है। तो बाइक स्किड हो रही है हल्की सी, पीछे का टायर। A few moments later.
तो हम पहुंच चुके हैं उसी जगह पे जहां हम फंसे थे गोविंद घाट से निकलने के बाद। तो ये एक जगह एक लैंडस्लाइड जोन है, आप देख सकते हो ऊपर से चट्टानें कैसे नीचे गिर रखी हैं। तो इसी जगह पे हम काफ़ी देर तक शाम को फंसे रहे थे, ऑलमोस्ट 1 घंटा, जिसकी वजह से हमें इस रास्ते पे आते आते रात हो गई थी। बहुत ही डेंजर जोन था ये। और यहाँ पे कहते हैं कि पहले वाटर क्रॉसिंग भी हुआ करती थी बहुत ही ज़्यादा, तो उसको नीचे से अंडरग्राउंड कर दिया गया है। तो बाकी के रास्ते की वीडियो आप लोग को मेरे पिछले वीडियोज़ में मिल जाएगी। तो और नेक्स्ट ब्लॉग हम शुरू करेंगे श्रीनगर से।